हेलो दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? तो चलिए दोस्तों, आज हम अदरक की चटनी बनाते हैं। तो हमने 250 ग्राम अदरक ली है। 250 ग्राम अदरक हमने लिए। अब इसको छील लेंगे हम। इसी तरह सारी अदरक को हमको छील लेना है। सारी अदरक को हमको छील लेना है दोस्तों। ये हमने छील लिया अदरक को। इसको 2-3 बार पानी से हम धो लेंगे अदरक को। अब अदरक को हम छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे ताकि हमारा मिक्सी में आसानी से पीस जाए। छोटे छोटे टुकड़े कर लेना हमको सभी अदरक के। दोस्तों एक बार अदरक की चटनी बना के दे देखिए दोस्तों, बहुत बढ़िया बनती है और सर्दी जुकाम के लिए तो बहुत ही बहुत आरामदायक है। तो एक बार ये बना के देखिए, तो ट्राई करिए। और ये चटनी बना के बड़े बच्चे ये सभी लोग खा सकते हैं दोस्तों। अदरक का स्वाद हम लोग खाने में बहुत बढ़िया चटनी लगती है। तो देखिए हमने अदरक को छील लिया है। पीस लेंगे। दोस्तों मैं पानी डालना भूल गया, बाद में इसमें पानी डाल दिया था। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम पीस लिया, फाइन पेस्ट पीस लिया। देखिए ये देखिए कितना बढ़िया पेस्ट पीसा है। अब गैस ऑन करके हम कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई हमें गर्म हो तो इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे। उसको चारों तरफ फैला लेंगे ताकि जो चटनी हमारे नीचे चिपके नहीं। अब जो हमने अदरक की चटनी पीसी थी उसमें डाल देंगे। अब उसको 5 मिनट तक हमको पका लेना है। अदरक जो हमें अच्छे से पक जाएगी और उसको 5 मिनट तक ढक के पका लेंगे। हमने गुड़ के लिया है, ये लगभग 100 ग्राम होगा। और इसको चाकू से हम काट लेंगे, छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे चाकू से। पूरा हमको नहीं डालना है, आप मीठा कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये हमने आधा डाला काट लिया। अब इसको देख लेंगे, देखते हैं चटनी अच्छे से पक गई है। इसमें जो हम गुड़ काटे थे तो इसको हम डाल देंगे। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। चटनी को हमको ऐसे ही पकाना है, पानी से बिल्कुल नहीं डालना है। अब इसमें दूसरी बार डालेंगे हल्दी और थोड़ा सा नमक। नमक डालने से टेस्ट बहुत बढ़िया बनता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है चटनी। अब इसको इस तरह से हमको हिलाते रहना चम्मच से ताकि चटनी हमें नीचे चिपके नहीं। इसमें हमने 2-3 काजू बादाम लिए, उसको चाकू से हमने काट के डाल दिया। इसके डालने से स्वाद और बढ़िया लगेगा खाने में। देखिए चटनी हमारी बनके तैयार हो गई है। इसको बच्चे बूढ़े बड़े लोग सब लोग खा सकते हैं। देखिए कितनी बढ़िया बन गई चटनी, बन के तैयार हो गई है। अब इसको एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। अब एक कटोरी में निकाल लेना है। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही चटनी। आप जरूर बना के एक बार जरूर ट्राई करिए।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों। वीडियो को पूरा जरूर देखिए। धन्यवाद।